हेलो गाइस, मैं आ चुका हूँ न्यू वीडियो लेके आपके लिए। आपका प्यार, आपका साथ गाइस चाहिए और आपको ऐसे ही व्यू दिखाते रहूँगा गाइस। देखते रहिए, बने रहिए मेरे साथ गाइस। देख सकते हैं मैं आपके लिए लाया हूँ ये नया व्यू के आगे की तरफ जा रहा हूँ मैं। आज का है कुछ अमेजिंग गाइस, वाटरफॉल जिसे बोलते हैं। ये जाती आगे की तरफ लेके उधर ही जा रहा हूँ आपको। वाटरफॉल सीतारकुंड वाटरफॉल बोलते हैं गाइस उसे। ये है केरला से 65 किलोमीटर है गाइस त्रिशूर से गाइस। काफ़ी अंदर का गांव है, गांव के अंदर जाके है सीतारकुंड वाटरफॉल गाइस। ऐसे ही बने रहिए, देखिए मैं वहाँ पहुँचने वाला हूँ। ये एंट्री ली है मैंने अंदर की तरफ सीतारकुंड वाटरफॉल में गाइस। देख सकते हैं सामने जो आ रहा है एक गाय, कुछ वाटरफॉल ही है, अलग ही हटके देख सकती हैं आप। इसे देखते रहिए, आगे तक मेरे साथ चलिए गाइस। मैं दिखाते रहूँगा आपको। सीतारकुंड वाटरफॉल तक चल रहे हैं गाइस, साथ में फुल सपोर्ट चाहिए गाइस। ऐसे ही आपको वेदर दिखाऊंगा मैं। सीतारकुंड का थ्री वाटरफॉल है गाइस यहाँ पर, 3 या 4 गाइस। ये आगे की तरफ देख सकते हैं आप, सामने दिख रहा है वाटरफॉल है वो लेफ्ट साइड पे। राइट साइड पे भी है गाइस। ये लेफ्ट साइड पर भी जाने का व्यू है, पर मैं इधर सीधे जा रहा हूँ गाइस आपको दिखाने के लिए। चलते रहिए। अब मैंने इधर कार पार्क कर दी है, अगर कार दिख रही होगी आपको। बाई वॉकिंग अंदर जा रहा हूँ मैं, क्योंकि इधर से कार अंदर नहीं जा सकती, रोड पे काम हो रहा है गाइस। बाई वॉकिंग आपको लेके चलता हूँ सीतारकुंड वाटरफॉल गाइस। देखते रहिए। ऐसे ही ग्रीन गार्डन है आगे। मैं चीज़ से पूछा किधर है वाटरफॉल, वो उन्होंने बताया आगे की तरफ है। चलिए आगे की तरफ लेके चलता हूँ गाइस। ये देख सकती हैं आप, ओ माय गॉड व्हाट अ व्यू गाइस। ये सामने कपल्स कुछ बात कर रहे हैं अंकल से, ये देख सकते हैं आप गाइस। अमेजिंग सीनरी, इट इज़ लुकिंग लाइक वॉलपेपर गाइस। चलिए आगे की तरफ चलते हैं और आप बने रहिए, देखते रहिए गाइस। आगे व्यू दिखाऊंगा आपको। अब थोड़ी सी छाव आ गई है, मुझे सुकून मिला है। धूप बहुत हो रही थी गाइस, देख सकते हैं। अब थोड़ी राहत आई है, पेड़ के नीचे आया हूँ गाइस मैं। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। ये देख सकते हैं कपल दो व्यू साइकिल पर जा रहे हैं। साइकिल मिलती है यहाँ से। बाइक वॉकिंग आना बड़ा मुश्किल होता है गाइस, गर्मी भी बहुत पड़ रही है। देख सकते हैं व्यू कितना शानदार आ रहा है गाइस। इट इज लुकिंग लाइक अ वॉलपेपर गाइस। वॉलपेपर लगता है बिल्कुल ऐसा व्यू है गाइस यहाँ का। मतलब आप एक बार आएंगे कभी भूलेंगे नहीं। ये मेरा ड्राइवर है, आगे की तरफ चल रहा है गाइस। देख सकते हैं लुंगी पहन के आया है ये ड्राइवर मेरा। और लोग भी आगे की तरफ आए हैं, वो फोटो शूट कर रहे हैं। कुछ लोग देख रहे हो आपको ये सीन, ये व्यू आप मिस ना करें गाइस। इधर आए सीतारकुंड, मेरे से कांटेक्ट करें, मैं आपको सीतारकुंड घुमाऊंगा गाइस। देख सकते हैं कितना अच्छा ब्यूटीफुल हार्ट बना हुआ है गाइस। कुछ अलग ही है गाइस, कुछ अलग ही है। सब चीज़ें देख रहे हैं आप। ये वाटरफॉल है, थ्री वाटरफॉल है गाइस। देख सकते हैं 3 है, दिखाया 3 में आपको। चलिए आगे की तरफ चलते हैं गाइस। हम यहाँ से हार्ट के पास से आगे की तरफ देखते रहिए, व्यू बने रहिए गाइस। देखिए यहाँ का व्यू गाइस कितना अच्छा लग रहा है। पहाड़ कितने अच्छे लग रहे हैं गाइस। इधर आना अलग ही है, अब दुनिया अलग ही फील करेंगे इधर इस लोकेशन में आएंगे तो। देखिए आप, मैंने राउंड कर दिया है अपना कैमरा, थोड़ा रोटेट। देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है गाइस। यू कैन ऑल्सो रोटेट फोन लाइक दिस। वाटरफॉल है ये। तो चलिए आगे की तरफ चलते हैं गाइस। मैं बहुत थक गया हूँ गाइस यहाँ पर चलते चलते, क्योंकि काफ़ी दूर है, गर्मी भी बहुत हो रही है गाइस। बस जल्दी से मैं पहुँच जाऊँ वाटरफॉल। अब फिर थोड़ा छाव में आ चुका हूँ मैं ट्री के नीचे। चलो गाइस चलते हैं आगे की तरफ, बने रहिए मेरे साथ गाइस। देखिएगा वाटरफॉल मिस मत करिएगा। मेरी बैटरी फिर लो होने वाली है, मेरा फ़ोन अच्छा नहीं है गाइस ज़्यादा, इसलिए लो हो जाती है। आगे की तरफ चल रहा हूँ मैं, आपको सब दिखा रहा हूँ। आपके नहीं है आपका प्यार गाइस। देखते रहिए, वीडियो के अंत तक देखें गाइस, मिस ना करें। फुल सपोर्ट चाहिए गाइस, फुल सपोर्ट। सामने से लोग काम कर कर आ रहे हैं, लेबर गाइस दिख रहा होगा आपको।
चलिए आगे की तरफ गाइस और बढ़ रहे हैं, हम बहुत पास आ गए हैं सीतारकुंड वाटरफॉल के गाइस। काफ़ी करीब हैं हम सीतारकुंड वाटरफॉल के, देख ही रहा होगा आपको सामने की 3-4 वाटरफॉल है गाइस। ड्राइवर आगे मेरा चल रहा है, ये भी बेचारा थक गया है गाइस। बोल रहा था भाई भाई वॉकिंग नहीं आना चाहिए था, मैंने बोला हाँ भाई सही बोला तू। ये सामने वाटरफॉल है गाइस, पानी गिर रहा था। ये मैंगो विलेज है गाइस, देख सकते हैं आप। चलिए आगे की तरफ चलते हैं गाइस, अब बस हम पहुँचने वाले हैं। बस रोड थोड़ा ख़राब है इधर, ये देख सकते हैं रोड भी अच्छा नहीं है। अभी आगे तक पानी भर हुआ है, यहाँ पर थोड़े थोड़े गड्ढे हैं गाइस, इधर आप देखेंगे। चलिए मैं आगे की तरफ आपको लेके चल रहा हूँ गाइस, बस पहुँचने वाला हूँ। ये भी गाइस नहाने के नीचे आ रहे हैं, वाटरफॉल के नीचे गाइस जा रहे हैं, ये भी साथ में ये आगे चल रहे हैं, देख सकते हैं आप गाइस। सामने से व्यू कितना ब्यूटीफुल आ रहा है, ये देख सकते हैं आप गाइस, वाटरफॉल दिख रहा होगा आपको। चलिए आगे की तरफ गाइस, ये सामने जो दिख रहा है लेफ्ट साइड पे, ये है गाइस एंट्री वाटरफॉल की। और लगता है ये आज इस टाइम बंद है, ओपन नहीं है, इसमें काम चल रहा है। नेक्स्ट वीक ओपन हो जाएगा गाइस, बस बने रहिए आप देखते रहिए गाइस। अभी तो शायद वाटरफॉल बंद है बोला मेरे से। अब मैं आपको नीचे से वाटरफॉल के नीचे नहाने का व्यू दिखाता हूँ गाइस, चलिए बने रहिए। इधर भी कुछ अलग ही व्यू है गाइस, वाटरफॉल नहीं खुला तो कोई बात नहीं, आप इधर का व्यू देखेंगे तो आप खुश हो जाएंगे गाइस। देख सकते हैं आप, ये इधर का व्यू, यहाँ से वाटरफॉल भी दिख रहा है गाइस, ये ऊपर से पानी आ रहा है। नीचे की साइड देख सकते हैं आप, ये कुछ हटके है गाइस। वीडियो इसको एंड तक देखें गाइस, फुल लव चाहिए, सपोर्ट चाहिए। अब मैं आपके लिए वीडियो बैठ के बना रहा हूँ, यहाँ पर आ गया हूँ नीचे, देख सकते हैं मैं ही हूँ गाइस। मैं स्लो में आपको बहुत वीडियो दिखा रहा हूँ, ये पानी आते हुए गाइस। अब दूसरा व्यू देखिए, थोड़ा सा दूसरे कैमरे से फ़ोन बनाया है, वीडियो बनाइए गाइस। ये है व्यू, वाओ, इट्स फीलिंग वेरी पीसफुल गाइस, देख सकते हैं आप। यहाँ अलग ही सुकून मिल रहा है गाइस बैठने का। और पानी तो काफ़ी ठंडा है गाइस, मैं पैर डाल के बैठा हूँ तो पानी इतना ठंडा है तो बर्फ़ से लग रहा है गाइस, देख सकते हैं आप। कुछ अलग ही मज़ा है गाइस यहाँ आने का, यहाँ ज़रूर विज़िट करें सीतारकुंड वाटरफॉल गाइस। मुझे गाइस प्यार दें, सपोर्ट दें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें गाइस, प्यार चाहिए गाइस। फुल वीडियो एंड तक देखें गाइस, बने रहें, वीडियो एंड तक देखें। बाय बाय गाइस।